Hello dear students, welcome to you Pragya Academy online classes Gangapur City, and I am Dr. DL Kumar, biology faculty. Now today we discuss chemical nature of protoplasm या composition of protoplasm. Dear student, we discuss in previous video protoplasm introduction, physical property of protoplasm and physical nature of protoplasm, and now today we discuss chemical nature of protoplasm या chemical property of protoplasm या composition of protoplasm. तो इस वीडियो में हम आज प्रोटोप्लाज्म की केमिकल प्रॉपर्टी, साथ ही साथ मूवमेंट ऑफ प्रोटोप्लाज्म एंड बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी ऑफ प्रोटोप्लाज्म का डिस्कस करेंगे. तो इस वीडियो में हम प्रोटोप्लाज्म के 3 टॉपिक डिस्कस करेंगे: केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ प्रोटोप्लाज्म और मूवमेंट ऑफ प्रोटोप्लाज्म एंड बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी ऑफ प्रोटोप्लाज्म. First of all, discuss chemical property of protoplasm या composition of protoplasm. देखिए बेटा, approximately 34 elements participate in the composition of protoplasm. प्रोटोप्लाज्म के कंपोजिशन में लगभग 34 एलिमेंट पार्टिसिपेट होते हैं. नेक्स्ट अपन बात करें, 13 जो एलिमेंट्स आर मेन प्रोटोप्लाज्म. जो इन 34 में से जो 13 जो एलिमेंट है वो मेन पार्ट्स होता है प्रोटोप्लाज्म का, और वो कौन कौन से हैं? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन, कैल्शियम, फास्फोरस, सोडियम, पोटेशियम, सल्फर, मैग्नीशियम, आयोडीन और फेरस या आयरन. ये जो 13 एलिमेंट है ये मेन कंपोनेंट है किसका? प्रोटोप्लाज्म का. तो ये मेन 13 एलिमेंट है. वैसे 34 एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं प्रोटोप्लाज्म में, परंतु उनमें से जो मेन एलिमेंट है वो है 13 एलिमेंट. इट इज क्लियर. नेक्स्ट अपन बात करें, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन फॉर्म द 96 पार्ट ऑफ प्रोटोप्लाज्म. जो प्रोटोप्लाज्म है उसका 96 जो पार्ट है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन यानी CHON इन तत्वों से मिलकर या इन एलिमेंट से मिलकर बना है. तो प्रोटोप्लाज्म का 96% जो पार्ट है वो CHON एलिमेंट से मिलकर बना हुआ है. इट इज क्लियर. नेक्स्ट अपन बात करें, रेस्ट ऑफ द एलिमेंट्स of protoplasm occur in very small quantity, 0.756%. कुछ ऐसे एलिमेंट होते हैं जो प्रोटोप्लाज्म में वेरी स्मॉल जो क्वांटिटी है उसमें प्रेजेंट होते हैं, और उनकी जो क्वांटिटी होती है वो होती है 0.756%. और इन एलिमेंट्स को हम एक प्रकार से माइक्रो एलिमेंट्स कह सकते हैं जो बहुत कम क्वांटिटी में प्रेजेंट होते हैं प्रोटोप्लाज्म में. नेक्स्ट अपन बात करें, दीज आर देयरफॉर कॉल्ड ट्रेस एलिमेंट. और इन एलिमेंट्स को अपन क्या कहते हैं? ट्रेस एलिमेंट कहते हैं. जो वेरी स्मॉल क्वांटिटी में प्रेजेंट होते हैं उन्हें अपन ट्रेस एलिमेंट कहते हैं. दीज एलिमेंट्स इंक्लूड कॉपर, कोबाल्ट, मैग्नीशियम, जिंक,
बोरोन, वेनेडियम, क्रोमियम, टिन, सिलिकॉन, फ्लोरीन, मोलिब्डेनम, निकेल, सेलेनियम और आर्सेनिक। ये ऐसे एलिमेंट है जो वेरी स्मॉल क्वांटिटी में प्रेजेंट होते हैं प्रोटोप्लाज्म में, और इन्हें हम ट्रेस एलिमेंट कहते हैं। तो जो मेन एलिमेंट है वो प्रोटोप्लाज्म के मेन एलिमेंट कौन से भी जो बहुत ज्यादा क्वांटिटी में होते हैं और 96 जो पार्ट है वो बनाते हैं प्रोटोप्लाज्म का, वो कौन से हैं? CHON। और कुछ एलिमेंट जो बहुत स्मॉल क्वांटिटी में प्रेजेंट होते हैं उन्हें ट्रेस एलिमेंट कहते हैं, और उनमें है कोबाल्ट, कॉपर, मैग्नीशियम, जिंक, बोरॉन, वेनेडियम, क्रोमियम, टिन, सिलिकॉन, फ्लोरीन, मोलिब्डेनम, निकेल, सेलेनियम और आर्सेनिक। ऐसे एलिमेंट है जो बहुत या लो या स्मॉल क्वांटिटी में प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? नेक्स्ट अपन बात करें वाटर की। अपन बात करें कि वाटर इसमें कौन कौन से कंपोनेंट इसका क्या कंपोजिशन है। तो कंपोजिशन में बात करूं अपने प्रोटोप्लाज्म का, तो वाटर जो होता है वो 70 से 90% होता है। तो हम बात कर रहे हैं बेटा प्रोटोप्लाज्म का कंपोजिशन। तो प्रोटोप्लाज्म के कंपोजिशन में जो वाटर है वो हाईएस्ट परसेंटेज में प्रेजेंट होता है, और 70 से 90% प्रोटोप्लाज्म में क्या प्रेजेंट होता है? वाटर प्रेजेंट होता है। परंतु इसकी जो परसेंटेज जो क्वांटिटी है या प्रतिशत जो मात्रा है, ये अलग अलग कोशिकाओं में, अलग अलग जीवों में इसकी मात्रा अलग अलग होती है। हम बात करें तो वाटर कितना है? 70 से 90% है। साल्ट, एसिड, बेस एंड गैस 1 से 3% इसमें प्रेजेंट होता है। तो ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड के रूप में है। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड के रूप में प्रोटोप्लाज्म में वाटर, सॉल्ट, एसिड, बेस और गैस प्रेजेंट होती है। जो वाटर की अगर मैं बात करूं तो 70 से 90% वाटर होता है, और जो इनऑर्गेनिक मटेरियल में जो साल्ट है, एसिड है, बेस है और गैसेज है वो 1 से 3% क्वांटिटी में प्रेजेंट होती है। ठीक है? तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड के रूप में ये है कंपोजिशन के रूप में। अपन बात करें ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के रूप में, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के रूप में प्रोटीन्स जो 7 से 14% है, और हाईएस्ट जो है क्वांटिटी में है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में प्रोटीन सर्वाधिक मात्रा में प्रेजेंट होते हैं प्रोटोप्लाज्म में, जो 7 से 14% होते हैं। लिपिड्स की यदि मैं बात करूं तो 1 से 3% होते हैं। कार्बोहाइड्रेट की मैं बात करूं तो 1 से 2% होते हैं, और न्यूक्लिक एसिड एंड एंजाइम्स और अदर मटेरियल जो है वो 1 से 3% है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के रूप में प्रोटीन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, न्यूक्लिक एसिड, एंजाइम एंड अदर मटेरियल प्रेजेंट होता है। तो अपन बात करें यहां पर जो ऑर्गेनिक कंपाउंड में हाईएस्ट क्वांटिटी में जो प्रेजेंट होंगे वो प्रोटीन होंगे जो 7 से 14% होते हैं, लिपिड्स 1 से 3% होते हैं, कार्बोहाइड्रेट 1 से 2% होते हैं, और न्यूक्लिक एसिड, एंजाइम व अदर मटेरियल जो होंगे वो 1 से 3% प्रेजेंट होंगे। तो ये था बेटा केमिकल कंपोजिशन ऑफ प्रोटोप्लाज्म। तो प्रोटोप्लाज्म का केमिकल कंपोजिशन में इनऑर्गेनिक कंपाउंड और ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रेजेंट होते हैं। इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के रूप में वाटर, साल्ट, एसिड, बेस और गैस से प्रेजेंट होती है, और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के रूप में प्रोटीन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, न्यूक्लिक एसिड, एंजाइम एंड अदर मटेरियल प्रेजेंट होता है। ठीक है? तो ये केमिकल कंपोजिशन था। नेक्स्ट अपन बात करें कि वाटर की क्या परसेंटेज रहेगी इसमें।
किस प्रकार से वाटर की क्या क्वांटिटी है इसकी, तो वाटर इज बेस्ट सॉल्वेंट इन नेचर। हम यहां पर थोड़े से वाटर की जो प्रॉपर्टी है वो भी अपन बात कर रहे हैं। तो देखिए वाटर इज बेस्ट सॉल्वेंट इन नेचर, जो वाटर है वो बेस्ट सॉल्वेंट है इन नेचर में। इट फॉर्म्स द मैट्रिक्स ऑफ प्रोटोप्लाज्म, और ये प्रोटोप्लाज्म का क्या होता है, मैट्रिक्स होता है, क्योंकि जितने भी जो कंटेंट प्रेजेंट होंगे वो किसमें, वाटर के अंदर उपस्थित होंगे। तो जो अगर जो कंटेंट रहेंगे जैसे प्रोटीन है, इनऑर्गेनिक आयंस है, लिपिड है, कार्बोहाइड्रेट है, ये डिस्पर्स्ड स्टेज में रहेंगे, और जो डिस्पर्सन जो स्टेज रहेगी वो क्या रहेगी बेटा, वाटर रहेगा। तो प्रोटोप्लाज्म का जो मैट्रिक्स है वो मैट्रिक्स क्या है भाई, वाटर। क्लियर? वाटर इज बेस्ट सॉल्वेंट इन नेचर, इट फॉर्म्स ऑफ द मैट्रिक्स इन प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म का क्या है भाई, ये मैट्रिक्स है। नेक्स्ट अपन बात करें बीइंग एन आइडियल डिस्पर्सन मीडियम। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि वाटर जो है वो प्रोटोप्लाज्म का डिस्पर्सन मीडियम के रूप में रहता है, और जो इसके अंदर जो कंटेंट है, यानी जैसे जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड है और जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो किस स्टेज के रूप में है भी, वो किस मीडियम के रूप में होगा, डिस्पर्स्ड मीडियम के रूप में रहेंगे। तो ये वाटर तो है डिस्पर्सन मीडियम, और जो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक जो कंपाउंड है वो है डिस्पर्स्ड मीडियम के रूप में। इट कैच ब्राउनियन मूवमेंट ऑफ कोलाइडल प्रॉपर्टीज, और इन्हीं दोनों के कारण, यानी वाटर जो मैट्रिक्स के रूप में हो गया, जो डिस्पर्सन स्टेज के रूप में कार्य कर रहा है, और जो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक जो कंपाउंड है वो डिस्पर्स फेज या स्टेज के रूप में है। और जिन मटेरियल में डिस्पर्सन स्टेज और डिस्पर्स्ड स्टेज प्रेजेंट हो उसे अपन कोलाइडल कहते हैं, या कोलाइडल फ्लूइड कहते हैं, या कोलाइडल सिस्टम कहते हैं। तो हमें अच्छी तरह पता है कि जो प्रोटोप्लाज्म है वो एक कोलाइडल या क्रिस्टलो कोलाइडल क्या है, फ्लूइड है, और वही अपनी यहां बात कर रहे हैं। तो इनके कारण इसकी कैसी नेचर हो गई भी, क्रिस्टलो कोलाइडल प्रॉपर्टी आ गई। तो इट केस ऑफ ब्राउनियन मूवमेंट, ये ब्राउनियन मूवमेंट रिप्रेजेंट करता है, और मूवमेंट्स जो किस टाइप की है वो नेक्स्ट अपन बात करेंगे यहां पर। चलिए आगे अपन बात करते हैं। इट इज पार्टिसिपेट केमिकल रिएक्शन, ये पार्टिसिपेट होता है केमिकल रिएक्शन में, कौन, वाटर। हाइड्रोलाइटिक ब्रेकडाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, तो जो वाटर है वो केमिकल जो रिएक्शन है उसमें पार्टिसिपेट होता है, और हाइड्रोलाइटिक जो ब्रेकडाउन है उसमें ये इन्वॉल्व रहता है, और जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है उनको सिंपल कंपाउंड में ब्रेक डाउन करता है। क्लियर? तो वाटर केमिकल रिएक्शन में हाइड्रोलाइटिक जो रिएक्शन होती है उनमें इन्वॉल्व रहता है, और कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को सिंपल कंपाउंड में ब्रेक डाउन करता है। नेक्स्ट अपन बात करें, हैविंग ए हाई स्पेसिफिक हीट, जो वाटर है वो एक हाई स्पेसिफिक हीट रखता है, एंड इट मिनिमाइज टेम्परेचर, और ये बहुत मिनिमाइज टेम्परेचर भी रखता है। तो एक स्पेशलाइज हीट होती है इसकी, और एक मिनिमाइज टेम्परेचर रखता है, एंड वेरिएशन एंड दस प्रोटेक्ट प्रोटोप्लाज्म। और इन्हीं सारे गुणों के कारण, इन्हीं सभी प्रॉपर्टीज के कारण ये प्रोटोप्लाज्म को प्रोटेक्ट करता है। वाटर जो है यूनिवर्सल सॉल्वेंट है, स्पेशलाइज हीट है, इट इज मिनिमाइज टेम्परेचर है, इसके अलावा इसकी जो 4 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर जो हाई डेंसिटी प्रेजेंट है, ये लिक्विड, सॉलिड एंड गैसीय स्टेज में प्रेजेंट होता है। इन सभी प्रॉपर्टीज के कारण ये प्रोटोप्लाज्म को एक प्रोटेक्टिव मैट्रिक्स मीडियम प्रोवाइड करवाता है। इट इज क्लियर? नेक्स्ट अपन बात करें, 95% वाटर इज फ्री एंड 5% वाटर अकर्स एज
बाउंड वाटर। जो प्रोटोप्लाज्म में जो वाटर प्रेजेंट होता है, वाटर चाहे वो 90% हो चाहे 70% हो, उस 70% का जो 95% जो वाटर है वो फ्री वाटर के रूप में प्रेजेंट होगा, वो किसी से अटैच नहीं होंगे वाटर के मॉलिक्यूल। तो जो प्रोटोप्लाज्म में जितनी भी क्वांटिटी में जो प्रोटोप्लाज्म है उसका 95% जो वाटर है वो फ्री वाटर के रूप में या फ्री मॉलिक्यूल के रूप में प्रेजेंट होगा, और 5% जो वाटर है वो बाउंडेड या बाउंड वाटर जो किसी जो अपने ऑर्गेनिक कंपाउंड है और इनऑर्गेनिक कंपाउंड है उससे बॉन्ड बनाकर रहेगा, उससे अटैच करके रहेगा। तो इस तरीके की प्रॉपर्टी होती है इसकी। नेक्स्ट अपन बात करें वाटर जो है, वाटर ह्यूमन बॉडी, जो ह्यूमन बॉडी है उसमें वाटर कितना परसेंट होता है, तो 65 से 70% ऑफ वेट। उसके वेट का, किसी भी बॉडी जो ह्यूमन बॉडी है उसकी वेट का 65 से 70% क्या है, वाटर है। तो देखिए जैसे मेरा वजन मान लीजिए 60 केजी है, माना है न कि 60 केजी है, वरना मेरे 50 किलो वजन है। तो देखिए जो वाटर जो ह्यूमन बॉडी है उसमें उसके वजन का 65 से 70% क्या होता है, वाटर प्रेजेंट है। तो मेरी बॉडी में इसका परसेंटेज निकाल दीजिए, 60 से 70% निकाल लीजिए वजन का। तो मेरे में अगर 50 केजी वेट है तो वाटर निकाल सकते हैं अपन परसेंटेज से। कैसे निकालेंगे, जिसे मैं कहूं कि अपनी कितनी परसेंटेज निकाल रहे अपन, 65 का 70%, मेरे में वेट है 50 केजी इंटू मान लीजिए 70% हाईएस्ट है ऑब्लिक 100। इनको अपन अगर इस तरीके से ब्रेक करते हैं, ये कर दिए तो 35 लीटर मेरे में क्या आ गया, वाटर प्रेजेंट है। तो एक 50 केजी का जो मेंबर होगा उसमें 35 लीटर क्या होगा, वाटर प्रेजेंट होगा। तो अगर मैं एवरेज बात करूं तो एवरेज 40 लीटर जो है वो वाटर प्रेजेंट होता है एक एवरेज, एक स्वस्थ हेल्थी जो ह्यूमन बॉडी है उसमें 40 लीटर। आगे अपन बात करें इंट्रासेल्यूलर फ्लूइड जो होगा, इंट्रासेल्यूलर जो फ्लूइड है उसमें 55% वाटर होता है। इंट्रासेल्यूलर फ्लूइड यानी जो अपने सेल्स के मध्य में, ये 2 सेल्स या 3 सेल्स है, इनके बीच में जो ये फ्लूइड बना हुआ है, इस फ्लूइड में इसको अपन कहते हैं इंट्रासेल्यूलर फ्लूइड। और यहां वाटर होगा 55% यानी लगभग उसके वेट का, जो कि 22 लीटर के लगभग या 22 लीटर के लगभग होगा। नेक्स्ट अपन बात करें एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड जो होगा, जो सेल्यूलर के बाहर है, उसमें अगर अपन बात करें तो वो होगा लगभग 45% यानी लगभग 18 लीटर जो होगा वो, सॉरी यहां इंट्रासेल्यूलर यानी सेल के अंदर की अपन बात करें, इंट्रा यानी सेल के अंदर, इंटर होता तब बात होती है, ठीक है, सॉरी इंट्रासेल्यूलर जो फ्लूइड है यानी सेल के अंदर जो फ्लूइड है वो होगा, उसमें 55% क्या होगा, वाटर होगा। और वो लगभग टोटल बॉडी में अगर बात करें तो उसके 22 लीटर होगा। और एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड यानी सेल के जो बाहर है उसमें जो फ्लूइड वाटर होगा वो होगा 45% और लगभग 18 लीटर क्या होगा भी, वाटर होगा। मैं अगर बात करूं एनिमल हार्डेस्ट मटेरियल, जो अगर मैं बात करूं कि एनिमल जो किंगडम है उसका हार्डेस्ट मटेरियल क्या है, तो वो है इनेमल, जो कि अपने टीथ पर प्रेजेंट होता है। और ये जो दांत चमक रहे हैं आप देख रहे हैं, ये दांत जो चमक रहे हैं वो किसके कान चमक रहे हैं, व्हाइट रंग के, ये इनेमल के कान है, जो कि एनिमल किंगडम का सबसे हार्डेस्ट मटेरियल है। और इसमें वाटर की जो क्वांटिटी है बहुत कम है, क्लियर। तो इनेमल हार्डेस्ट पार्ट है ह्यूमन बॉडी का। नेक्स्ट अपन बात करें प्लांट हार्डेस्ट मटेरियल की, अगर मैं बात करूं प्लांट्स में, जैसे एनिमल में जो है इनेमल है, ऐसे प्लांट्स में जो हार्ड मटेरियल है वो है स्पोरोपोलेनिन। और आप अच्छी तरह जानते हो स्पोरोपोलेनिन जो है वो पोलन ग्रेन के ऊपर जो एग्जाइम जो कवरिंग है उस पर प्रेजेंट होता है। तो स्पोरोपोलेनिन क्या है भी, एक प्लांट में हार्डेस्ट मटेरियल है।
कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है बेटा, तो ध्यान रखें। एनिमल किंगडम का हार्डेस्ट जो मटेरियल है वो है इनेमल, जो कि टीथ पर प्रेजेंट है, और प्लांट किंगडम का सबसे हार्डेस्ट जो मटेरियल है वो है स्पोरोपोलेनिन, जो पोलन ग्रेन पर आउटर कवरिंग के रूप में प्रेजेंट होता है, और उसी कारण से पोलन ग्रेन जो है फॉसियल स्टेज में प्रेजेंट रहते हैं बहुत लाइफ टाइम के लिए। आगे अपन बात करें बेटा, देखिए साल्ट इन प्रोटोप्लाज्म, बहुत सारे साल्ट भी, तो ये तो वाटर के अपन ने नेचर देखी किस रूप में प्रेजेंट है। आगे अपन बात करें एक्स्ट्रा साल्ट इन प्रोटोप्लाज्म अकर्स इन आयनाइज्ड फॉर्म, जितने भी प्रोटोप्लाज्म में साल्ट प्रेजेंट होंगे वो आयनाइड फॉर्म में प्रेजेंट होंगे, एंड दीज आयंस आर रेस्पॉन्सिबल फॉर इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी, और जितने भी जो ये आयनिक जो मटेरियल है, जो आयनिक आयंस है, वो रेस्पॉन्सिबल होते हैं इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी के लिए, इलेक्ट्रिक मूविंग के लिए क्या होते हैं, रेस्पॉन्सिबल होते हैं। तो जितने भी जो साल्ट प्रेजेंट होंगे प्रोटोप्लाज्म में वो आयनाइज्ड फॉर्म में रहेंगे, और ये आयन जो है वो रेस्पॉन्सिबल है इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी के, क्योंकि आपको पता है जो इलेक्ट्रिक करंट है वो किसके माध्यम से मूव करता है, भी आयंस के माध्यम से ही मूविंग होती है। तो अपने जो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है ये भी किसके माध्यम से आ रही है, आयंस के माध्यम से ही आ रही है, यही एक मीडियम, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें, इसी कारण से अपनी बॉडी में जब अपन किसी भी इलेक्ट्रिक जो प्रवाह किसी वायर में हो रही है और उस वायर को टच कर लेते हैं, तो अपनी बॉडी में प्रोटोप्लाज्म है, वाटर है, तो उसमें विभिन्न प्रकार की जो साल्ट है उनके आयन प्रेजेंट है, इस कारण से अपनी बॉडी में क्या कंडक्ट होती है, इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी प्रेजेंट होती है, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें, प्रोटोप्लाज्म इरेटेबल एंड रेस्पॉन्स टू एनवायरमेंटल चेंजेस। तो जो प्रोटोप्लाज्म है वो इरेटेबल एंड रेस्पॉन्स है एनवायरमेंटल चेंज के अकॉर्डिंग ये बदलता रहता है, इसमें थोड़ा बहुत बदलाव आता रहता है। नेक्स्ट अपन बात करें, दीज प्रोवाइड्स केमिकल बॉन्ड इन केमिकल रिएक्शन। जितने भी जो साल्ट प्रेजेंट है इसमें जो आयनाइज जो फॉर्म में प्रेजेंट है वो केमिकल बॉन्डिंग एंड केमिकल रिएक्शन में इन्वॉल्व रहते हैं, और इसी को एंड इज कॉल्ड साल्ट लिंकेज, और इसी को अपन क्या कहते हैं, साल्ट लिंकेज कहते हैं। तो जितनी भी जो वाइटल एक्टिविटीज हो रही है, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज हो रही है, जितनी भी बायोलॉजिकल जो रिएक्शंस हो रही है, केमिकल रिएक्शन हो रही है, उसमें साल्ट इन्वॉल्व रहते हैं, और उसे अपन क्या कहते हैं, सॉल्ट लिंकेज कहते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें, मैग्नीशियम, फेरस, जिंक, मोलिब्डेनम, मैग्नीज, इट्स एक्ट एज कोफैक्टर्स इन एंजाइमेटिक एक्टिविटीज। तो जो कुछ आयंस है जैसे मैग्नीशियम है, फेरस है, जिंक है, मोलिब्डेनम है, मैग्नीज है, ये क्या करते हैं, कोफैक्टर वाली जो एंजाइमेटिक एक्टिविटीज है, जो एंजाइमों से संबंधित जो एक्टिविटीज है उनमें इन्वॉल्व रहते हैं। तो ये कोफैक्टर के रूप में आइडेंटिफाई किए जाते हैं और ये एंजाइमेटिक एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहते हैं। दीज रेगुलेट द ऑस्मेटिक प्रेशर एंड केमिकल एक्सचेंज ऑफ प्रोटोप्लाज्म। और जो ये मटेरियल है, ये जो आयंस है, ये रेगुलेट करते हैं ऑस्मेटिक प्रेशर एंड केमिकल एक्सचेंज ऑफ प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म का जो ऑस्मेटिक प्रेशर है और जो केमिकल जो एक्सचेंजिंग है उसको रेगुलेट करते हैं कौन से, कोफैक्टर वाले जो आयंस है उनमें मैग्नीशियम, फेरस, जिंक, मोलिब्डेनम और मैग्नीज ऐसे आयन हैं जो एंजाइमेटिक एक्टिविटीज के लिए रेस्पॉन्सिबल है, और ये प्रोटोप्लाज्म के ऑस्मेटिक प्रेशर और केमिकल एक्सचेंज को रेगुलेट करते हैं। क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करें, देखिए कुछ
आयंस है जिनकी क्या फंक्शन है, या कोफैक्टर कौन कौन से कोफैक्टर बनाते हैं। बहुत सारे ऐसे आयंस है जो विभिन्न प्रकार के कोफैक्टर्स या एंजाइम्स का फॉर्मेशन करते हैं और उनके द्वारा विभिन्न प्रकार की एंजाइमेटिक एक्टिविटीज जो है, जैसे फोटोसिंथेसिस में, रेस्पिरेशन में बहुत सारी एक्टिविटीज रिएक्शंस होती है। उन बायोकेमिकल रिएक्शन के लिए उन एंजाइमों का महत्वपूर्ण रोल है और उनकी फॉर्मेशन के लिए इन आयंस बहुत ज्यादा रेस्पॉन्सिबल है। देखिए अपन बात करें जिंक, Zn+ जो आयन है ये कार्बोनिक एनहाइड्रेट्स जो कोफैक्टर है या एंजाइम है उसके लिए रेस्पॉन्सिबल है। इसका फॉर्मेशन जब तक Zn या जिंक आयन नहीं प्रोवाइड होंगे उसको, या प्रोटोप्लाज्म में ये प्रेजेंट नहीं होंगे, तब तक ये आगे रिएक्शन नहीं करेगी जिसके द्वारा ये रिएक्शन होगी। तो कार्बोनिक एनहाइड्राइड्स जो एक्टिविटीज है, जो एंजाइम्स है, वो Zn+2 के प्रेजेंटेशन में ही फॉर्मेशन होता है। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं मोलिब्डेनम, तो ये नाइट्रोजिनेज जो एंजाइम है उसकी फॉर्मेशन के लिए जिम्मेदार है। तो नाइट्रोजिनेज एंजाइम के लिए मोलिब्डेनम रिक्वायरमेंट है और ये कई बार एग्जाम में पूछा गया चीज है, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, ध्यान देने की चीज है। यहाँ पर बहुत बार जो अपनी सीबीएसई है या नीट की जो एग्जाम है या अपन के बोर्ड की जो स्टेट बोर्ड के एग्जाम है उनमें ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, कई बार आया हुआ है मोलिब्डेनम वाला। नेक्स्ट अपन बात करें कॉपर जो है टायरोसिनेज जो एंजाइम है उसकी फॉर्मेशन के लिए जिम्मेदार है। ये सीबीएसई की बोर्ड के जो एग्जाम्स है, बोर्ड के एग्जाम, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया है। टायरोसिनेज एंजाइम के लिए फॉर्मेशन के लिए कौन सा साल्ट या आयन जिम्मेदार है, तो कॉपर। इसी प्रकार फेरस जो एकोनिटेज कैटालेज जो एंजाइम है उनके फॉर्मेशन के लिए जिम्मेदार है और इनके द्वारा जो बायोकेमिकल रिएक्शन क्या की जाती है, कंप्लीट की जाती है, उस रिएक्शन के लिए भी ये इनडायरेक्ट रूप से जिम्मेदार हो गया। नेक्स्ट अपन बात करें Mg+2 काइनेज, इनोलेज, डिहाइड्रोजिनेज, इन एंजाइमों के लिए Mg+2 या मैग्नीशियम आयन की रिक्वायरमेंट है और इन एंजाइमों के द्वारा जितनी भी एंजाइमेटिक एक्टिविटीज होगी वो Mg+2 आयन की प्रेजेंटेशन में होगी। नेक्स्ट अपन बात करें निकेल यूरेज एंजाइम की फॉर्मेशन के लिए निकेल आयन की रिक्वायरमेंट है या निकेल की रिक्वायरमेंट है। क्लियर? ये भी कई बार बोर्ड के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो यूरेज एंजाइम की फॉर्मेशन के लिए किस प्रकार के आयंस की रिक्वायरमेंट है। इसी प्रकार अपन बहुत सारे जो साल्ट या आयंस है उनके द्वारा विभिन्न प्रकार के फंक्शन कंप्लीट किए जाते हैं, वो भी अपन यहां देख लेते हैं। तो सोडियम और पोटेशियम आयन नर्व इंडक्शन के लिए, और ये जो आयन है सोडियम और पोटेशियम, ये रिंगर सॉल्यूशन का मेन कंपोनेंट है। तो देखिए बेटा, सोडियम और पोटेशियम आयन जो है, फर्स्ट जो फंक्शन है इसका नर्व इंडक्शन में है। दूसरा यदि मैं बात करूं तो ये रिंगर जो सॉल्यूशन है उसके मेन कंपोनेंट है। तो रिंगर सॉल्यूशन के मेन कंपोनेंट क्या है बेटा? सोडियम एंड पोटेशियम आयन। क्लियर? और नर्व इंडक्शन के लिए भी जिम्मेदार है। कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन की मैं बात करूं तो मसल्स कॉन्ट्रैक्शन के लिए जिम्मेदार है। तो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन मसल्स में जो कॉन्ट्रैक्शन होता है उसके लिए है। इसी प्रकार ये भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है तो इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार पर बात करें कैल्शियम Ca+2 ब्लड क्लॉटिंग के लिए और बोन फॉर्मेशन में बहुत अधिक इसका रोल रहता है। तो कैल्शियम आयन ब्लड क्लॉटिंग यानी ब्लड का थक्का बनाने में, जैसे अपनी कोई चोट लग जाती है, थोड़ी देर रुधिर बहता है, उसके बाद अपने आप रुधिर का बहाव रुक जाता है, उसमें कैल्शियम आयन और बोन फॉर्मेशन के लिए भी किसकी रिक्वायरमेंट है भाई? कैल्शियम आयन की है। देखिए आपने देखते होंगे कि 13 की जो एज हो जाती है उसके बाद कैल्शियम आयन की कमी हो जाती है बॉडी में, और हमें या गर्भवती महिलाओं को न्यूट्रिशन के रूप में, न्यूट्रिएंट साल्ट के रूप में क्या दिया जाता है? कैल्शियम की और विटामिन डी की टैबलेट
न्यूट्रिएंट के रूप में दी जाती है। तो वो यही है, क्योंकि बोन फॉर्मेशन, बोन को मजबूत करने में इसका बहुत बड़ा रोल है। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करें पोटेशियम जो है स्टोमेटल ओपनिंग एंड क्लोजिंग। जो प्लांट्स में स्टोमेटा ओपन होते हैं और क्लोज होते हैं उनमें भी पोटेशियम आयन बहुत अधिक इन्वॉल्व रहता है। तो हमने देखा कि बहुत सारे जो आयन्स है उनके क्या फंक्शन है, कोफैक्टर के रूप में है और अदर फंक्शन भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपको ये ध्यान रखनी है। ठीक है, नेक्स्ट जो अपना टॉपिक है वो है मूवमेंट्स ऑफ प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म में कौन कौन सी मूवमेंट्स होती है उनकी अपन बात कर रहे हैं। हमने कई बार बार अपन ने ब्राउनियन मूवमेंट्स की अपन ने बात की, उनके अलावा भी और कौन कौन सी मूवमेंट्स साइटोप्लाज्म में होती है वो अपन बात करेंगे। इन्हें अपन साइक्लोसिस भी बोलते हैं, यानी साइटोप्लाज्म में होने वाली मूवमेंट। इसमें जो यूनिवर्सल जो मूवमेंट मानी गई है या सभी का जो मानी गई है कि जो होती है ब्राउनियन मूवमेंट, यानी साइटोप्लाज्म में या प्रोटोप्लाज्म में ब्राउनियन मूवमेंट होती है। इसके अधिक मोस्टली जो मानी गई है उसकी मूवमेंट वो कौन सी मानी गई है, ब्राउनियन मूवमेंट। अदर मूवमेंट में अपन बात करेंगे रोटेशन। तो साइटोप्लाज्म की मूवमेंट अपन बात कर रहे हैं, सबसे पहले बात करें रोटेशन। देखिए बेटा, ये एक सेल है और ये इसमें न्यूक्लियस है और ये वैक्यूल है। ठीक है, इस वैक्यूल के चारों ओर जब साइटोप्लाज्म क्या करें, रोटेशन के रूप में मूवमेंट करे, या ये अपन कहें कि ये वैक्यूल है और यहां पर बहुत सारे ऑर्गन है, तो ये इस रूप में मूवमेंट करे। यानी जब साइटोप्लाज्म जो है वैक्यूल के चारों ओर रोटेशन करे उसे अपन क्या कहेंगे, रोटेशनल मूवमेंट कहते हैं। ठीक है, और इस प्रकार की मूवमेंट जो है एल्गी और जो या शैवाल होती है उनकी सेल में इस तरीके की मूवमेंट प्रेजेंट होती है। तो रोटेशन जो मूवमेंट होगी वो एक बड़ी वैक्यूल होगी और उस वैक्यूल के चारों ओर क्या करेगा, वो रोटेट होगा। जैसे अपन कभी मंदिर जाते हैं और मंदिर के चारों ओर परिक्रमा करते हैं, वही रोटेशन मूवमेंट। तो इसी प्रकार जब प्रोटोप्लाज्म जो है वो वैक्यूल के चारों ओर क्या करे, रोटेशन करे। क्लियर। अगली अपनी बात है सर्कुलेशन। इस प्रकार की जो मूवमेंट होगी बेटा उसमें क्या होगा, जिसमें बहुत सारी छोटी छोटी वैक्यूल प्रेजेंट होगी और वो उन वैक्यूल के चारों ओर कई बार सर्कुलेट होगा। जैसे मान लीजिए मैं ये कहूं कि ये अपनी सेल है और इसमें बहुत सारी इस तरीके से ये वैक्यूल प्रेजेंट है अनेक। अब इनके हर जो वैक्यूल है, ईच जो वैक्यूल है, उनके चारों ओर क्या कर रहा है, साइटोप्लाज्म रोटेट कर रहा है। कैसे, जैसे इसके चारों ओर इस प्रकार से रोटेट हो रहा है, इसके इस प्रकार से रोटेट हो रहा है, इसके इस प्रकार से रोटेट हो रहा है, इसके इस प्रकार से रोटेट हो रहा है। तो बहुत सारी इसमें क्या हो रहा है, मूवमेंट हो रहा है। इसे अपन क्या कहेंगे, सर्कुलेशन। इस मूवमेंट को अपन क्या कहेंगे, सर्कुलेशन। तो जब प्रोटोप्लाज्म जब एक बड़ी वैक्यूल के चारों ओर रोटेशन करे तो वो हो गई रोटेशनल मूवमेंट। सर्कुलेशन मूवमेंट जब सेल में अनेक छोटी छोटी वैक्यूल प्रेजेंट हो और उन ईच वैक्यूल के चारों ओर क्या करे, रोटेशन करे, तो उसे अपन क्या कहेंगे, सर्कुलेशन। तो देखो इसकी कोई मूविंग एक डायरेक्शन नहीं है, बहुत सारी दिशाओं में ये मूव कर रहा है, इसे अपन क्या कहेंगे बेटा, सर्कुलेशन। ये भी मूवमेंट जो है एल्गी में जो सेल होती है, जो फंगी होती है, उनमें इस प्रकार की रोटेशन प्रेजेंट होती है। अमीबॉइड मूवमेंट की अगर अपन बात करें, जिसमें अमीबॉइड की अपन बात करें तो अमीबा की जो साइटोप्लाज्म जो मूवमेंट होती है उसे अपन अमीबॉइड मूवमेंट कहते हैं। और देखिए उसमें सोल जेल स्टेज रहती है प्रोटोप्लाज्म की। सोल जो स्टेज है वो लिक्विड को रिप्रेजेंट करता है और जेल जो है सॉलिड स्टेज को प्रेजेंट करता है। तो इसमें क्या होता है, जैसे ये प्रोटोप्लाज्म अमीबा हो गया, ये इसका न्यूक्लियस हो गया और इसमें अमीबॉइड मूवमेंट कर रहा है। ये इसकी विभिन्न प्रकार की जो हो गई वो कॉन्ट्रेक्टाइल या वैक्यूल्स हो गई या फूड वैक्यूल्स हो गई, इसमें ये मटेरियल इस तरीके से मूविंग कर रहा है। इसे अपन क्या कहेंगे बेटा, अमीबॉइड मूवमेंट कहेंगे और सोल और जेल कंडीशन प्रेजेंट रहेगी। इस तरीके की मूवमेंट को अपन अमीबॉइड मूवमेंट कहते हैं। नेक्स्ट अपन बात कर रहे हैं जो अपनी मूवमेंट है वो है ब्राउनियन मूवमेंट की। अपन बात करें तो देखिए ब्राउनियन जो मूवमेंट होगी ये पॉपुलर मूवमेंट है साइटोप्लाज्म। और इस मूवमेंट में क्या होता है बेटा, इसके बारे में जो बताया था वो रॉबर्ट ब्राउन ने ब्राउनियन मूवमेंट के बारे में बताया था। और जितना भी जो कोलाइडल
जो मटेरियल होता है वो ब्राउनियन मूवमेंट प्रेजेंट करता है, और इसमें जो पार्टिकल जो होते हैं जैसे डिस्पर्सन और डिस्पर्स जो मटेरियल है वो जिग-जैग मूवमेंट करते हैं, उल्टी सीधी गति करते हैं, कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं होती उसकी। इस तरीके की मूवमेंट को अपन क्या कहते हैं, ब्राउनियन मूवमेंट कहते हैं। और ये ब्राउनियन मूवमेंट प्रोटोप्लाज्म की यूनिवर्सल मूवमेंट मानी गई है। तो अपन इसको समझे किस तरीके से, जैसे ये प्रोटोप्लाज्म का एक पार्ट है और इसमें जो मूवमेंट होगी टेढ़ी मेढ़ी, जिसे अपन यूं कहें कि टेढ़ी मेढ़ी मूवमेंट होगी, जिग जैग मूवमेंट होगी। इस तरीके से जब पार्टिकल्स की मूवमेंट हो तो उस मूवमेंट को अपन क्या कहेंगे, ब्राउनियन मूवमेंट कहेंगे। तो देखिए बेटा, अपन ने प्रोटोप्लाज्म में 4 प्रकार की मूवमेंट देखी। फर्स्ट मूवमेंट है रोटेशन, जो एक वैक्यूल होगी उसके चारों ओर रोटेट होगा। सर्कुलेशन, जब प्रोटोप्लाज्म विभिन्न जो वैक्यूल प्रेजेंट होगी उनकी रोटेशन करे तो सर्कुलेशन होगा। एमोबॉइड जब सोल और जेल जो स्टेज है उसमें एमोबॉइड जो या विसर्पी मूवमेंट हो, जिससे उसके सूडोपोडिया बनते हैं, कूटपाद बनते हैं, इस तरीके की मूवमेंट हो तो उसे एमोबॉइड मूवमेंट कहेंगे। और ब्राउनियन मूवमेंट जो प्रोटोप्लाज्म की यूनिवर्सल मूवमेंट है, और ये रॉबर्ट ब्राउन ने इस मूवमेंट के बारे में बताया था। और इसमें जो डिस्पर्सन है, जो कोलाइडल तंत्र है, उसमें ब्राउनियन मूवमेंट होती है। और उस ब्राउनियन मूवमेंट में जो डिस्पर्सन मीडियम है वो एक जगह कांस्टेंट रहता है, वो मूवमेंट नहीं करता। और जो डिस्पर्स जो स्टेज है उसके जो पार्टिकल है वो उल्टी पुल्टी गति करते हैं, उनकी कोई डायरेक्शन नहीं होती, वो जिग जैग रूप में मूवमेंट करते। इस तरीके की मूवमेंट को अपन ब्राउनियन मूवमेंट कहते हैं। तो ये हो गई बेटा मूवमेंट। लास्ट पॉइंट अपना प्रोटोप्लाज्म का, और इसी के साथ अपना जो प्रोटोप्लाज्म जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ प्रोटोप्लाज्म। बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म की बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज क्या है? तो देखिए, अब तक के अपन ने जो वीडियो देखी उसमें इंट्रोडक्शन देखा अपन ने प्रोटोप्लाज्म का, फिर फिजिकल प्रॉपर्टी अपन ने प्रोटोप्लाज्म की देखी, फिर उसके बाद में फिजिकल नेचर ऑफ प्रोटोप्लाज्म अपन ने स्टडी की, फिर अपन ने केमिकल नेचर ऑफ प्रोटोप्लाज्म बात किया, फिर केमिकल कंपोजिशन ऑफ प्रोटोप्लाज्म अपन ने बात किया, फिर प्रोटोप्लाज्म की मूवमेंट्स अपन ने बात की, और लास्ट टॉपिक अपना बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म की बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज क्या है? देखिए बेटा, प्रोटोप्लाज्म जो है सेल्स में प्रेजेंट होता है और ये सेल्स को लिविंग नेचर प्रोवाइड करवाता है। यदि किसी भी सेल के प्रोटोप्लाज्म को अपन हटा दें तो वो सेल डाई सेल में कन्वर्ट हो जाएगी। तो देखिए, अपन देखें प्रोटोप्लाज्म हैज मोशन। प्रोटोप्लाज्म में मूवमेंट होती है या मोशन होता है या वो मूवेबल होता है। मोशन डिपेंडेंट एज ऑफ सेल, और जो मोशन है, जो मूवमेंट उसमें है वो किसके ऊपर? एज ऑफ सेल, सेल की एज पर। अमाउंट ऑफ वाटर क्वांटिटी, वाटर की क्वांटिटी पर। एंड जेनेटिक फैक्टर्स एंड केमिकल कंपोजिशन पर डिपेंड होती है। तो पहली जो बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी है प्रोटोप्लाज्म की वो यह है कि प्रोटोप्लाज्म में मूवमेंट होती है, और जो ये मूवमेंट होती है वो किन किन चीजों पर डिपेंड होती है? एज ऑफ सेल, अमाउंट ऑफ वाटर, जेनेटिक फैक्टर एंड केमिकल कंपोजिशन ऑफ प्रोटोप्लाज्म। तो एक तरीके से एक बायोटिक नेचर हो गई, एक बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी हो गई किसकी? प्रोटोप्लाज्म की, कि उसमें मोशन होती है। नेक्स्ट अपन बात करें प्रोटोप्लाज्म एक्साइट्स इरिटेबिलिटी व्हेन प्रोवाइड स्टिमुली, यानी इसमें इरिटेबिलिटी और स्टिमुलेटरी नेचर प्रेजेंट होती है। देखिए बेटा, एक्सटर्नल स्टिमुली इज कॉल्ड इरिटेबिलिटी। जो एक्सटर्नल जो स्टिम्युल्स होते हैं या बाहरी जो उद्दीपन होते हैं उनको अपन इरिटेबिलिटी के रूप में आइडेंटिफाई करते हैं। वो इरिटेबिलिटी है जो एक्सटर्नल क्या हो स्टिम्युल। जैसे मैं यहां ये दे रहा हूं फोर्स, तो ये कौन सी इन स्टिम्युल्स को अपन क्या कहेंगे? इसे अपन क्या कहेंगे? इरिटेबिलिटी। तो प्रोटोप्लाज्म में इरिटेबिलिटी होती है, यानी बाहर से कोई उद्दीपन प्राप्त हो, उन्हें ग्रहण करने की क्षमता है। एंड ट्रांसमिशन ऑफ स्टिम्युल्स इज कॉल्ड कंडक्टिविटी। और जब अपने स्टिम्युल्स को
ट्रांसमिशन करे वन सेल टू अदर, इसे अपन क्या कहते हैं, कंडक्टिविटी। तो प्रोटोप्लाज्म में इरेटेबिलिटी और कंडक्टिविटी प्रेजेंट होती है। तो ये नेचर किसकी होती है, ये एक बायोलॉजिकल नेचर है या बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी है प्रोटोप्लाज्म, जिसमें इरेटेबिलिटी और कंडक्टिविटी की नेचर प्रेजेंट होती है। इरेटेबिलिटी हम बाहरी जो भी स्टिम्यूल होंगे, एक्सटर्नल स्टिम्यूल होंगे, उन्हें कहते हैं, और इंटरनल जो स्टिम्यूल होंगे, जो ट्रांसमिशन होता है वन सेल टू अदर सेल, उसे अपन कंडक्टिविटी कहते हैं। और इरिटेबिलिटी एंड कंडक्टिबिलिटी अकर्स इन प्रोटोप्लाज्म, नर्व एंड मसल सेल्स। और ये दोनों जो प्रॉपर्टी है प्रोटोप्लाज्म की, यानी इरिटेबिलिटी एंड जो कंडक्टिविटी है, ये हम नर्व और मसल सेल्स में देख सकते हैं। उन दोनों में ये दोनों प्रॉपर्टी देखी जा सकती है, जो कि एक बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी है प्रोटोप्लाज्म की। नेक्स्ट अपन बात करें कंट्रैक्टिव रिएक्शन। देखो दो तरीके की रिएक्शन होती है, एक होती है कंस्ट्रक्टिव रिएक्शन, जिसे अपन एनाबॉलिक प्रोसेस कहते हैं। तो एनाबॉलिक एक्टिविटीज, और एक होती है कैटाबॉलिक एक्टिविटीज। तो डिस्ट्रक्टिव और कॉन्ट्रैक्टिव कंस्ट्रक्टिव रिएक्शन और डिस्ट्रक्टिव रिएक्शन। देख बेटा, कंस्ट्रक्टिव रिएक्शन को अपन एनाबॉलिक प्रोसेस कहते हैं, और डिस्ट्रक्टिव जो रिएक्शन उसे कैटाबॉलिक प्रोसेस कहते हैं। मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं, एनाबॉलिक प्रोसेस क्या है, किसी भी सिंपल कंपाउंड से कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का फॉर्मेशन होना एनाबॉलिक प्रोसेस कहलाती है। और कैटाबॉलिक प्रोसेस क्या होती है, किसी भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड से सिंपल कंपाउंड का फॉर्मेशन होना, वो क्या कहलाएगा बेटा, कैटाबॉलिक प्रोसेस कहलाएगा। यानी एनाबॉलिक प्रोसेस एक सिंथेसाइज प्रोसेस है, और कैटाबॉलिक प्रोसेस जो प्रोसेस है वो एक जिसे अपन कहें ब्रेकडाउन प्रोसेस है। क्लियर? इन दोनों रिएक्शनों को जो अपन कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक जो एक्टिविटीज है, इनको हम मेटाबॉलिक एक्टिविटीज कहते हैं। तो जो प्रोटोप्लाज्म है उसमें एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है वो दोनों प्रेजेंट होती है। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करें प्रोटोप्लाज्म जो है एसाइमिलेशन जो प्रॉपर्टी है वो भी रखता है अपनी, जो भी एक बायोलॉजिकल नेचर है, और ये रीसिंथेसाइज करता है विभिन्न प्रकार के फूड मटेरियल को रीसिंथेसाइज भी करता है। तो इसमें एसाइमिलेशन प्रॉपर्टी है जो कि एक बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी के रूप में अपन जान सकते हैं। और रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रिएशन प्रॉपर्टी भी प्रोटोप्लाज्म में उपस्थित है, और ये दोनों प्रॉपर्टी जो है वो केवल बायोलॉजिकल जो कंटेंट होगा उसी में प्रेजेंट होगी। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म के अपन ने इसके जो बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी वो देखी कि प्रोटोप्लाज्म जो होता है वो मूवमेंट प्रेजेंट होती है, और इसमें ये इरिटेबिलिटी और कंडक्टिविटी प्रेजेंट करता है। इसमें एनाबॉलिक एंड कैटाबॉलिक प्रोसेस प्रेजेंट होती है, एंड मेटाबॉलिज्म रहती है। इसमें एसिमिलेशन या रीसिंथेसाइज जैसी प्रॉपर्टी प्रेजेंट है। इसके अलावा इसमें रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रिएशन जैसी प्रॉपर्टी भी उपस्थित है। जो ये सारी प्रॉपर्टीज को बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी प्रोवाइड करती है। तो बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी अपन ने देखी, और हमने केमिकल कंपोजिशन इसका देखा, इसकी केमिकल नेचर अपन ने देखी, फिजिकल प्रॉपर्टी अपन ने देखी, फिजिकल नेचर अपन ने देखी, और इसमें प्रोटोप्लाज्म में होने वाली मूवमेंट्स की अपन ने बात की। तो ये था बेटा अपना टॉपिक, केमिकल नेचर, कंपोजिशन, मूवमेंट ऑफ प्रोटोप्लाज्म एंड बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी ऑफ प्रोटोप्लाज्म। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।